इस आदमी ने अपनी सारी सेविंग लगाकर एक आइलैंड खरीदा जहां कोई आता जाता नहीं था। ब्रेडन वहां करीब 40 साल तक रहा, 60,000 से भी ज्यादा पेड़ लगाए और कई किलोमीटर पैदल चलने के लिए रोड भी बनाई। इतने सारे पेड़ होने के कारण वहां कई सारे बर्ड्स आने लग गए और वहां पे नई स्पीसीज भी डेवलप होने लग गई। ये सब देख के सऊदी के प्रिंस ने ब्रेडन को $50 मिलियन का ऑफर दिया, लेकिन इसके बाद जो हुआ वो कोई सोच भी नहीं सकता। लेकिन ब्रेडन ने इस ऑफर के लिए साफ इनकार कर दिया। करीब 40 साल वहां रहने के बाद 2013 में ब्रेडन की डेथ हो जाती है। उसकी डेथ के बाद वहां की सरकार इस आइलैंड को नेशनल पार्क अनाउंस कर देती है, जिससे वहां टूरिज्म बढ़ जाता है। सब्सक्राइब करके जाना।